गाइज वेलकम बैक टू अनदर न्यू ब्लॉग। तो भाई मैंने भौणी मैंने सब केमती भल अच्छे तो वज्रमल्य कृपार से भल था। तो आज ब्लॉगटा हूँ गोटे सिक्रेट प्लेस उपर जोटा कि आमर भुवनेश्वर चंदका फॉरेस्ट अच्छी। तो चलतु से जा देखा केमी जगह से सिक्रेट जगह जो मैंने अच्छा भुवनेश्वर रोचे से भी भिडटा देखला से जापरेंगे। मुझे कहबी से केमती जा कौन कर भिडियो देखिले आप जानीपारे। तो चलतु जा। फाइनाली भाई मैंने आम आसिक लोकेशन पहुँची जाइचु। यही लोकेशन टा अच्छी केते किलोमीटर भाई तो कहना अप्रोक्सीमेटली। तो आम गले जना पड़ो ये केते किलोमीटर। आपको लोकेशन टा कहीदे केमी आसवे। आपड़ी भुवनेश्वर रोचे कि जो रोचे आप फास्ट आप चंदका आसवे। चंदकार गोटे नालंदा कॉलेज अच्छी से पटे पूरा सीधा आसवे। घोड़ा बोली गोटे गाँ पड़ो से भर पशे। जदि आप रास्ता न जापी तो से गाँव लोक मानू आप पचारिदेले से आपको कहीदेवे। भाई मैंने वीडियो देखूँ जदि भल लगुच जगह को आसवे ना भी किसी आसवा दरकार नहीं जगह को। एट भल जगह नुह पूरा जंगल एरिया जदि आपको आडभेंचर भल जगटा ये भल लगुच आपने आसतु। सहनी हमें सजा है, हम हैं बाजारों के, सबकी नजर यहाँ है, हर चीज राज है। तो भाई मैंने आम ए सान छोट वाटरफॉल जोटा से आम अच्छु। आपको से वाटरफॉल टा देखी दूसरी आपने देखिपारे। आपने देखिपारे यहीटा हूँ छोट वाटरफॉल टा। बंतु मैं पाखक नहीं देखा। এটা হচ্ছে ছোট্ট ওয়াটারফলটা এই দেখো। এখন আপনারা এটি আসবে দেখিয়ে আসবে এটি শিউলি
ଏଠି ବହୁତ ଶିଉଳି ଲାଗିଛି। ମୁଁ ଯାଇପାରୁନି, ଗୋଡ଼ ଖସି ଯାଉଛି। ଏପଟେ ଭାଇମାନେ ଆପଣ କେବେ ଯିବେନି, ଏପଟେ ବହୁତ ଜୋର ଗୋଡ଼ ଖସୁଛି। এইପଟେ ଆସିବେ, ସେପଟେ କେବେ ହେଲେ ବି ଆସିବେନି, ସେପଟେ ବହୁତ ଜୋର ଗୋଡ଼ ଖସୁଛି। ତ ଭାଇମାନେ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଚନ୍ଦକା ଜଙ୍ଗଲ ମଝିରେ ଗୋଟିଏ ଛୋଟ ୱାଟରଫଲ୍ ବି ଆମେ ପାଇଲୁ, ଯୋଉଟାକି ଏଇଠି ଅଛି। ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣମାନେ, ଏଇଆ ସେ ଛୋଟ ୱାଟରଫଲ୍ଟା। ତ ଆମେ ଏବେ ଯିବା ଆଉ ଗୋଟେ ୱାଟରଫଲ୍କୁ। ଚାଲନ୍ତୁ ଭାଇ, ଯାହାକୁ ଆଡ଼ଭେଞ୍ଚର ଭଲ ସେମାନେ କେବଳ ଏଇଠି ଆସିବେ, ନହେଲେ କେତେବେଳେ ଫ୍ୟାମିଲିକୁ ନେଇକି ଏଠିକି ଆସିବେନି। ଲୋକ ଯେଟା ଜଙ୍ଗଲ ଏରିଆ ଦେଖିଲେ ତ ଏବେ ସେଠି ମୋ ଗୋଡ଼ କେମିତି ସ୍ଲିପ୍ କରୁଥିଲା। ଏଠି ଫ୍ୟାମିଲିକି ନେଇକି ଆସିବେନି। ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଆଡ଼ଭେଞ୍ଚର ଭଲ ଲାଗେ ଆପଣ ଆସିପାରିବେ ଏଇଠିକି ଆଉ। ଏବେ ଯିବା ଆଉ ଗୋଟେ ୱାଟରଫଲ୍ ଦେଖିବା। ଏଇଠି ଆପଣ ଗାଧୋଇ ପାରିବେ, କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ନାହିଁ। ଆପଣ ଯଦି ବି ଏକା ଆସୁଛନ୍ତି ଜଙ୍ଗଲକୁ, ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ରାସ୍ତା ମନ ନ ରହିବ, ତାହେଲେ ଆପଣ କ'ଣ କରିବେ, ଏମିତି ଗୋଟେ ଗଛକୁ ଡାଳକୁ ଭାଙ୍ଗି ଦେଇଥିବେ, ଗଲାବେଳେ ଆପଣଙ୍କର ମନେ ରହିଯିବ। अब चाहे जिंदगी ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी है। फाइनाली भाई मैंने आपने से बड़ वाटरफॉल जगह पहुँची जाइए। आपको से वाटरफॉलटा देखो आम से मो सहित मो 4टा भाई 3टा भाई आस टोटाल 4 जन आसी। आपड़ के एका आसबे जब आसवे क्या नहीं आसवे सांगे एका के आसबे बड़ जंगलटा ये हाथी भी ये अच्छा वाटरफॉलटा आप देखिए। तो भाई मैंने यहीटा हूँ से बड़ वाटरफॉलटा कौन कहले अपने देखिए पानीटा पूरा सियाड़ आसूँ आगू को जीवाटा ठीक हेनी कारण ये हाथी मैंने अच्छा। सहनी हमें सजा है,
हम हैं बाजारों के, सबकी नजर यहाँ है, हर चीज राज है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सकी तो रबा है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सके ऐसी जीत अब। तो भाई मैंने आपन तो वाटरफॉलटा देखिले, आम भिडटा को मुझे एंड कर। आपको भिडटा भल लगे लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करेंगे, आप सांग शेयर करेंगे। ये जगटा जो अच्छी पूरा सिक्रेट जगह, जंगल मझीरे अच्छी, केवे एका आसबेनि कि फैमिली की नहीं आसबे। जब आसबे 2 जन लगा आसबे, कि फैमिली के नहीं आसबेनि। आपण मैंने तो देखिले वाटरफॉलटा बहुत बढ़िया लगुच। भिडटा को मुझे रखुची।